हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियो में खुश आमदीद, मैं हूँ साकिब अल इस्लाम और मैं हूँ सारा जमान। आज के शो में जेरूशलम के मामले पर OIC का तुर्की में इजलास और अमेरिका शुमाली कोरिया के साथ बिला शरायत मुज़ाकरात के लिए तैयार। प्रोग्राम में और क्या कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। अमेरिकी सेनेट का अहम इलेक्शन, सदर ट्रंप की पार्टी को शिकस्त। दिस एंटायर रेस हैज बीन अबाउट डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट। पाकिस्तान और भारत के दरमियान समुद्री हदूद के तराजे में फंसे माहीगीर। ये इंसानी हकूक की जो है वो बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है जो दोनों मुल्क जो है वो कर रहे हैं। और मुस्तकबिल के घर और गाड़ियाँ जो अपने लिए खुद बनाई पैदा करेंगे। अमेरिका की जानिब से यरूशलम को इसराइल का दारुलहुकूमत तस्लीम करने के मामले पर आज तुर्की की सरबराही में ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कोऑपरेशन या OIC का एक गैर मामूली इजलास इस्तांबुल में हुआ, जिसमें 22 मुसलमान मुल्कों के रहनुमाओं समेत 48 ममालिक के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास से खिताब करते हुए तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान ने दीगर मुल्कों पर जोर दिया कि वो यरूशलम को मकबूजा फलस्तीनी रियासत का दारुलहुकूमत करार दें। मजीद तफसीलात के लिए चलते हैं इस्तांबुल में वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदा डोरियन जोन्स की तरफ। डोरियन, प्रेसिडेंट अर्दोगान हैड सम वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड्स फॉर अमेरिका एंड फॉर इजराइल, व्हाट आर द डिटेल्स? Well, that's right. His opening address to the organization, the Islamic Conference, was very tough. He was very critical of the Israeli security forces' crackdown on dissent, accusing them of behaving like a terror state. But he also focused particularly on the U.S. President Donald Trump, accusing him of being a person that isn't as powerful as he thinks. He says even though he has nuclear weapons, a person's power should be justified by what they do. And he said that President Trump has failed the region. But it wasn't just rhetoric. He also used his speech to launch a campaign to recognize Jerusalem as the capital of the Palestinian state. He referred to it as an occupied capital, and he said that efforts should be made now to going forward to recognize Jerusalem as the Palestinian capital and the wider Palestinian state. So Dorian Jones ne bataya ki jo Turkey ke sadr hain Recep Tayyip Erdogan, unhone bahut sakht alfaz istemal kiye Israel ke bare mein, khas taur pe uski jo defense force hai uska jo radd amal hota hai Palestinian muzahirin ki janib usko sakht tanqeed ka nishana banaya aur Israel ko ek aisi riyasat qarar diya jo dehshat phailati hai. Uske alawa unhone sadr Trump ko bhi tanqeed ka nishana banaya aur kaha ki wo utne ताकतवर नहीं है जितना वो समझते हैं। और उसके अलावा सदर अर्दोगान की कोशिश ये रही आज कि वो एक कंसर्टेड, एक मुत्तफिका कैंपेन का आगाज करें जिसके जरिए फिलिस्तीनी इलाकों के लिए यरूशलम को दारुलहुकूमत करार दिया जाए और फिलिस्तीन की जो मुस्तकबिल की रियासत जिसका तसव्वुर पेश किया जाता है उसके लिए भी यरूशलम को ही दारुलहुकूमत तस्लीम किया जाए। व्हाट अबाउट द फिलिस्तीनी लीडर महमूद अब्बास, व्हाट डिड ही हैव टू से स्पेशली विद रिगार्ड्स टू अमेरिका? Yes, he said following Trump's decision to recognize Jerusalem, they have now lost their right to be an arbiter of peace in the region. He said that they will no longer have any dealings with the U.S. He said the U.S. representatives in Palestine, Palestinian officials will not have any dealings with them. He said that from now on, they will be looking to the United Nations to find a solution for peace. Beyond that, he also looked for the international community to support their efforts to push Israel, in his words, to come to the peace table, calling for international action and sanctions against Israel if they fail to do so. And what about the agreements that America has already arbitrated between Israel and Palestine? Did he decide to cancel all of those? Yes, very striking. He said that Palestinians will no longer be beholden to international agreements that have been broken by the U.S. and other international organizations, including the crucial Oslo Agreement. Okay. They said that because Israel has failed to follow on those agreements, Palestine no longer feels bound by them. So, Palestinian jo rahnuma hai Mahmoud Abbas, unhone bhi bahut sakht alfaz mein tanqeed ki, khas taur pe America ke kirdaar ko nishana banaya aur ye kaha ki ab America, Israel aur Palestine ke darmiyan mufahamat kar ke taur pe
उसका किरदार खत्म हो गया है। अब फिलिस्तीनी रहनुमा अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब देखेंगे इस मसले के हल के लिए, और साथ ही बैन अक़वामी बरादरी पर भी अब मज़ीद इन्हिसार करेंगे कि वो इस मसले के इस तनाज़े के हल के लिए कोशिशें करें। उसके अलावा जो एक बड़ी स्टेटमेंट उनकी तरफ से आई वो ये थी कि माजी में जो अमरीका की क़यादत में मुफाहमत किए और जो अग्रीमेंट्स पीस टॉक्स के लिए किए गए इसराइल के साथ, उनको भी आज उन्होंने ऐलान किया महमूद अब्बास ने कि वो मनसूख हो गए हैं उनकी तरफ से, खासतौर पर इसमें ओस्लो एकॉर्ड्स जिनकी वजह से अमन का रास्ता एक पहली इनिशियल स्टेज जिनके जरिए डेवलप की गई थी, उनको भी आज महमूद अब्बास ने एक तरह से मनसूख करार दिया फिलिस्तीनी क़यादत की जानिब से। Palestine's neighbors and certain major Arab powers, Saudi Arab and Egypt, what was their level of engagement today? It is very striking, even though 22 heads of state and heads of government attended this summit, key players in the Arab region were not attending. The Saudi leader or the Egyptian leader were not present, and that was seen as a clear snub to this summit. Already Turkish officials behind the scenes are blaming the hands of the United States, saying that these countries are being careful not to upset the United States, and this underlines that there is a clear divide within the region over this, and a divide that is continuing to deepen despite growing criticism over the recognition of Jerusalem by the United States. So, agreed, OIC ka ye ijlas ek koshish tha ke Muslim mumalik muttahid ho ke Jerusalem ke mamle pe koi statement de. Aaj ye dekha gaya ke Saudi Arab aur Misr, do ahem Arab mumalik, unhone ala satah ki shirkat nahi ki isme, unke jo qaidin hain, unke jo shahanshah hain, wo yahan pe nahi aaye, na hi Saudi farmarwa Shah Salman nazar aaye aur na hi Abdul Fattah al-Sisi jo Misr ke sadr hain. मिस्र ने जो डेलीगेशन भेजा उसकी क़यादत उनके फॉरेन मिनिस्टर ने की, जो कि एक लो लेवल एंगेजमेंट थी। और तुर्की का इल्जाम यह है, तुर्की ने पसे पर्दा यह बात कही कि ये ममालिक सऊदी अरब और मिस्र अमरीका से खौफजदा हैं और इसलिए ये सामने नहीं आना चाहते। तो एक मेजर डिवीजन डोरियन जोन्स कहते हैं कि आज नजर आई। एंड व्हाट कॉन्क्रीट स्टेप्स आर कमिंग आउट ऑफ दिस समिट? I think that going forward there will be this push now to recognize the Palestinian state and Jerusalem as their capital. Up until now it has been the international community has been saying that this will be counterproductive to peace process, it should be the result of the peace process. Following the decision by Donald Trump, the message coming from the summit is that is over. From now on, we will push for the recognition of the Palestinian state as an independent country. So, आज सबसे जो बड़ी अहम बात जो इस जो OIC का समिट हुआ है इससे सामने आई है वो ये है कि फलस्तीन के मुस्तकबिल की जो रियासत है उसके लिए कोशिशों को मजीद तेज किया जाए, और यरूशलम को ही फलस्तीन की मुस्तकबिल की जो रियासत होगी उसका दारुल हुकूमत करा दिया जाए। इस हवाले से आज बड़ी नुमाया कोशिश जो है वो की गई है, और यही अब कोशिश डोरियन जोन्स कहते हैं कि मुस्तकबिल में इसी पे मजीद इकदाम भी होते देखे जाएंगे। डोरियन जोन्स, थैंक यू वेरी मच फॉर कवरिंग दिस फॉर वॉइस ऑफ अमेरिका। शुमाली कोरिया के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक चीन, जापान और दीगर हमसाये ममालिक समेत अमरीका में सख्त तशवीश पाई जाती है। अमरीकी क्यादत का कहना है कि वह शुमाली कोरिया की जौहरी अजायम और जंग के इम्कान को रोकने के लिए फिलहाल सवाए फौजी ताकत के हर हर बा इस्तेमाल कर रही है। और अब अमरीकी वजीर खारजा ने शुमाली कोरिया के साथ सफारतकारी की राह हमवार करने के लिए एक नई पेशकश की है। तफसीलात लेंगे नीलोफर मुगल से जो इस वक्त कैपिटल हिल पर मौजूद है। नीलोफर, अमरीकी वजीर खारजा शुमाली कोरिया को मुज़ाकरात के लिए अब कैसे आमादा करने की कोशिश कर रहे हैं? जी साकिब, अमरीकी वजीर खारजा रिक्स टिलरसन ने कहा है कि अमरीका शुमाली कोरिया के साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है, लेकिन वो भी पेशकी शराइत के बगैर। और ये भी कहा है कि ये मुज़ाकरात सिर्फ उसी सूरत में होंगे अगर मुज़ाकरात से पहले शुमाली कोरिया अपने जौहरी और मिज़ाइल जो तजर्बात हैं उसको रोके, और ये कि उसका जो जौहरी हथियारों के हुसूल का जो मिशन है, जो प्रोग्राम है, उसमें भी तब्दीली लाने पर गौर करें। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वजीर खारजा रेक्स टिलरसन ने वाशिंगटन के एक थिंक टैंक एटलांटिक काउंसिल के एक मुजाकरे में शुमाली कोरिया के जौहरी प्रोग्राम और मिजाइल तजर्बात पर तनाजे के बारे में जो खिताब किया, इससे मसले के सिफारती हल के लिए फिर से उम्मीद जागी है। हम शुमाली कोरिया के साथ किसी भी वक्त मुजाकरात के लिए तैयार हैं। हम पहली मीटिंग बगैर किसी पेशगी शराइत के करने के लिए तैयार हैं। आइए मिलते हैं। अगर आप चाहें तो हम मौसम पर बात करने के लिए तैयार हैं। हम इस पर भी बात कर सकते हैं कि मुज़ाकरात की मेज चौकोर होगी या गोल, अगर आप इससे मुतालिक खुश हैं। शुमाली कोरिया ने हालिया महीनों में बैलिस्टिक मिसाइलों के कई तजर्बे किए हैं। इनमें से नवंबर के आखिर में किए गए मिसाइल के तजर्बे के बारे में शुमाली कोरिया का कहना है कि इससे अमरीका के किसी भी हिस्से को निशाना बनाया जा सकता है। इससे जजीरा नुमा कोरिया में मुमकिन तबाह कुन जौहरी जंग के खदशात बढ़ गए हैं। रेक्स टिलरसन ने यह भी वाजे किया कि मुजाकरात सिर्फ मिसाइल तजर्बात बंद होने की सूरत में होंगे।
اس سے متعلق ہماری اگر کوئی شرط ہے تو وہ یہ کہ دیکھیے یہ سخت بات چیت ہوگی، اگر اس کے دوران آپ نے ایک دوسرے ڈیوائس کا تجربہ کرنے کا فیصلہ کیا تو یہ مذاکرات اور مشکل ہوں گے۔ اس ترجیح کے باوجود جسے وہ پر امن دباؤ کہتے ہیں، ٹیلرسن کا کہنا ہے کہ سخت پابندیاں اور دوسرے اقدامات ہی کامیاب ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ سفارتی ناکامی کی صورت میں امریکی فوج کسی بھی قسم کے اقدام کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے یہ بھی تسلیم کیا کہ چین شمالی کوریا میں عدم استحکام کی صورت میں وہاں سے بڑے پیمانے پر آنے والے پناہ گزینوں کو سنبھالنے کے لیے تیاریاں کر رہا ہے۔ اور امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن نے یہ بھی کہا ہے کہ چین جو ہے وہ شمالی کوریا پر دباؤ بڑھانے کے لیے اسے تیل کی جو سپلائی ہے وہ بند کر دے تاکہ وہ مذاکرات کی میز پر آئے، کیونکہ ماضی میں بھی ایسا ہو چکا ہے۔ اور چین دوسری جانب جو شمالی کوریا ہے وہ اپنے رویے میں تبدیلی لانے پر رضامند نہیں، اس نے کل وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن کے بیان کے بعد یہ دھمکی دی ہے کہ وہ مزید جوہری ہتھیار بنائے گا، اور اس نے اپنا جو سب سے ایڈوانس انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل ہاسوانگ 15 ہے، اس میں جو شامل ماہرین تھے ان کو کل ہی ایوارڈ سے بھی نوازا ہے۔ یہ وہ میزائل ہے جس کے بارے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ امریکہ تک پہنچنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جی ثاقب، نیلوفر تھینک یو، اور آپ لگ رہا ہے بہت سردی ہے، سو کیپ اٹ وارم آؤٹ دیئر اینڈ تھینک یو فار دی اپڈیٹس۔ تھینک یو۔ اور 25 سال میں پہلی مرتبہ قدامت پسند امریکی ریاست الاباما نے سینٹ کے لیے ایک ڈیموکریٹ کو منتخب کیا ہے۔ اس انتہائی اہم الیکشن میں ڈیموکریٹک امیدوار ڈگ جونز کی جیت کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر کڑی تنقید کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اب امریکی سینٹ میں صدر کی جماعت ریپبلکن پارٹی کو ڈیموکریٹس پر صرف ایک نشست کی اکثریت حاصل رہ گئی ہے، جس سے ان کے سیاسی ایجنڈا کو سخت دھچکا لگ سکتا ہے۔ This campaign has been about the rule of law. ہماری مہم قانون کی بالادستی کے بارے میں تھی، تہذیب اور شرافت اور یہ یقینی بنانے کے بارے میں کہ ریاست کے ہر شہری کو یکساں مواقع ملے۔ انتخابی مہم کے دوران ریپبلکن امیدوار روئے مور پر متعدد خواتین نے جنسی طور پر ہراساں کیے جانے کے الزامات عائد کیے، لیکن اس کے باوجود صدر ٹرمپ ان کی پرزور حمایت کرتے رہے۔ دوسری جانب اب خود صدر ٹرمپ کے خلاف غیر اخلاقی جنسی رویوں کے الزامات کی تحقیقات پر کانگریس میں زور دیا جا رہا ہے۔ گزشتہ صدارتی مہم کے آغاز سے اب تک کم از کم 17 خواتین ڈونلڈ ٹرمپ پر غیر مناسب رویے کا الزام سامنے لا چکی ہیں۔ اور سعودی عرب کے ایک اعلیٰ ادارہ ہے کہ ان کا ملک اپنی مسلح افواج کی تربیت کے لیے پاکستان سے تعاون چاہتا ہے۔ تفصیلات جاننے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urdu.voa.com پر، جہاں دنیا بھر سے تازہ ترین خبروں کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہتا ہے۔ اور پاکستان اور بھارت کی جیلوں میں قید ماہی گیروں کے خاندان کس قدر سے گزر رہے ہیں، یہ آپ جان سکیں گے انہی کی زبانی آج کے شو میں۔ اور ٹیکنالوجی کی دنیا سے توانائی میں خود کفیل گھر اور گاڑیاں بھی آج کو دکھائیں گے آپ کو، لیکن اس سب سے پہلے دیکھتے ہیں ورلڈ ویو، جس میں شامل ہوتی ہیں اہم بین الاقوامی خبریں۔ یمن کے دارالحکومت سنا میں ملٹری پولیس کیمپ پر سعودی عرب کی سربراہی میں اتحادی افواج کے فضائی حملے میں 39 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب یو ایس ایڈ ایجنسی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور اتحادیوں کی جانب سے یمن کے تجارتی راستوں کی رکاوٹ میں ابھی تک کوئی نرمی نہیں کی گئی۔ فلپائن کی پارلیمنٹ نے دہشت گردی سے متاثرہ منڈاناؤ علاقے میں ماشاء اللہ میں توسیع کے لیے صدر روڈریگو ڈیوٹرٹے کی سفارش کی منظوری دے دی ہے۔ علاقے میں انتہا پسندوں کے خلاف آپریشن کے لیے نافذ کی جانے والی ایمرجنسی آئندہ سال دسمبر تک قائم رہے گی۔ امریکہ کے وفاقی استغاثہ کے مطابق نیو یارک سب وے اسٹیشن پر بم دھماکہ کرنے کی کوشش کرنے والے بنگلہ دیشی شہری پر دہشت گردی کی پرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ بنگلہ دیش میں اسدار دہشت گردی کے حکام کا کہنا ہے کہ ملزم عقائد اللہ کے کسی انتہا پسند تنظیم سے تعلق کے شواہد نہیں ملے۔ امریکی ملٹری حکام کا کہنا ہے کہ امریکہ کی سربراہی میں اتحادی افواج نے افغانستان میں منشیات تیار کرنے والی 25 غیر قانونی لیبارٹریوں کو تباہ کر دیا ہے۔ طالبان کی آمدنی کے ذرائع کو محدود کرنے کے لیے چلائے جانے والی فضائی حملوں کی مہم کے پہلے 3 ہفتوں کے دوران اب تک 80 ملین ڈالر کی منشیات کو تباہ کیا گیا ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان سمندری حدود کے تنازع کی وجہ سے اس وقت سینکڑوں ماہی گیر دونوں ممالک کی جیلوں میں قید ہیں۔ یہ نہ صرف ان ماہی گیروں اور ان کے خاندانوں کے لیے کرب کا باعث ہے، بلکہ ماہرین کے مطابق یہ اقوام متحدہ کے سمندری قوانین سے متعلق کنونشن کی خلاف ورزی بھی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں بھارت کی قید میں موجود چند پاکستانی ماہی گیروں کے گھر والوں کی یہ درد بھری کہانی، کراچی سے محمد ثاقب کی اس رپورٹ میں۔ کراچی کے مضافاتی علاقے ریڑی گوٹ میں ٹاٹ کی جھونپڑی میں آباد یہ مائی گاڑی ہے۔ مائی 18 سال سے بھارت میں قید اپنے پیاروں کی وطن واپسی کی منتظر ہے۔
1999 में आने वाला समुद्री तूफान इनके भाई भतीजे और देवर को भारतीय साहिल पर ले गया, जहां मुख्तलिफ इल्जामात में उम्र कैद इनका मुकद्दर बनी। जबकि इसी खानदान का एक और शख्स भारतीय जेल में दौरान हिरासत इंतकाल भी कर चुका है। उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनको जल्द हमसे मिलवा देगा। हम तो ईद के रोज भी दुख का शिकार होते हैं। हमारी ईद तो तभी होगी जब ये हमसे मिलेंगे। माहीगीर पाकिस्तान के हों या भारत के, इनको गिरफ्तार करना तो मुनासिब ही नहीं। तूफान तो आकर चला गया, लेकिन इनके दिल आज भी मुस्तरिब हैं। भारत से आने वाले ये खतूत इन बिछड़े खानदानों में राब्ते का वाहिद जरिया थे, लेकिन ये सिलसिला भी एक साल पहले थम गया। 1999 वाला तूफान तो थम गया, लेकिन हमारे दिल में अब भी ये तूफान मौजूद है। हमारी तो ये दरख्वास्त है कि हमारे प्यारे हमसे वापस मिलवा दिए जाएं। हम भूख को तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अपनों की जुदाई बड़ी मुश्किल है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सरक्रीक तनाज़ा हल ना होने के बाइस सरहद के दोनों जानिब आबाद सैकड़ों माहिगीर हर साल समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी के इल्जाम में गिरफ्तार होते हैं। इनकी रिहाई एक तवील और सुस्त अमल से गुजर कर होती है। जब तक तो दोनों मुल्क आपस में जो है वो मुआहदा नहीं करते हैं, फिर वो फिशरमैन की लिस्ट जो है वो शेयर करते हैं, फिर दोनों मुल्क जो है वो अपने ही माइग्रों की नेशनलिटी कन्फर्म करते हैं, वो काफी अरसा हो जाता है। तो आजाद होने के बाद भी दो दो तीन तीन चार साल साल जो है वो बंद रहते हैं। बहुत बड़ा अलमिया है और ये इंसानी हुकूक की जो है वो बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है जो दोनों मुल्क जो है वो कर रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि अक्वामे मुत्तहिदा के कन्वेंशन बराए समंदरी कवानीन के तहत समंदरी हुदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले माहिगीरों को जुर्माना तो किया जा सकता है, लेकिन गिरफ्तार नहीं। मगर मंजर में इंसानी हुकूक का ये अहम मसला पसे पुश्त चला जाता है और इसका खुमियाजा भुगतते हैं गरीब माहिगीर और इनके खानदान। मोहम्मद साकिब, उर्दू वीओए, कराची। तो सारा, अगर घर की दीवारें बिजली पैदा करने लगे और आपकी गाड़ी खुद ही अपनी बैटरी को चार्ज करने लगे तो बड़ा जबरदस्त होगा। लोड शेडिंग से भी छुटकारा हो जाएगा, फिर पेट्रोल पंप पे लंबी लंबी लाइनें भी नहीं लगेंगी। बिल्कुल, तो खुश हो जाएं क्योंकि मुस्तकबिल की गाड़ियों में और घरों में ऐसी टेक्नोलॉजी आ रही है। तो देखते हैं इस हफ्ते का टेक्नोलॉजी सेगमेंट। बिजली की लोड शेडिंग बहुत से मुल्कों में अब भी एक बड़ा मसला है, लेकिन अगर आपके घर की दीवारें ही आपके लिए बिजली बनाने लगे तो बर्तानिया की कंपनी बिल्ड सोलर एक ऐसी टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है जिसकी मदद से इमारतों पर पड़ने वाली सूरज की रोशनी को तवानाई में बदला जा सकेगा, और वो भी सोलर पैनल्स के बगैर। बिल्डिंग इंटीग्रेटेड फोटोवोल्टेइक्स कहलाने वाली इस टेक्नोलॉजी में इमारतों की दीवारों को ग्लास ब्लॉक्स से बनाया जाएगा। हर ब्लॉक में सूरज की रोशनी को बिजली में बदलने वाले 13 सोलर सेल्स लगे होंगे, जिससे न सिर्फ इमारत को बिजली फराहम हो सकेगी बल्कि वहां इलेक्ट्रिक गाड़ियों को चार्ज भी किया जा सकेगा और इस बिजली को स्टोर भी किया जा सकेगा। हमने ये किया है कि छोटे साइज के सोलर सेल्स को इन शीशे की सिलों में लगाया है और फिर ऐसे अच्छे लगाए हैं जो सूरज की रोशनी को इन सोलर सेल्स पर पूरा दिन फोकस करते हैं। ऐसा करने से हम इन सोलर सेल्स से बिजली पैदा करते हैं। बिल्ड सोलर कंपनी इन ग्लास बॉक्स को अगले साल तक मार्केट में लाने के लिए पूर्ण उम्मीद है, और खुद से तवानाई पैदा करती इमारतों के साथ साथ अब मुस्तकबिल की गाड़ियां भी कुछ ऐसी ही खसूसियात की हामिल होंगी। इटली की कार कंपनी लैम्बोर्गिनी ने थर्ड मिलेनियम के नाम से एक नई लैम्बोर्गिनी कार मुतारिफ करवाई है। दिलकश डिजाइन और इंतहाई ताकतवर इलेक्ट्रिक इंजन के साथ साथ इस गाड़ी के हर टायर में भी एक इलेक्ट्रिक मोटर नस्ब है, जबकि सबसे हैरानकुन फीचर है सेल्फ हीलिंग प्रोसेस, यानी गाड़ी की कार्बन फाइबर से बनी बॉडी को पहुंचने वाले किसी भी नुकसान की सूरत में गाड़ी खुद से उसका अंदाजा करके उसकी मरम्मत भी खुद ही करेगी। यही नहीं, कार्बन फाइबर से बनी ये बॉडी गाड़ी की इजाफी बैटरी का काम भी करेगी, यानी गाड़ी की बॉडी में भी तवानाई जमा होती रहेगी जो जरूरत पड़ने पर गाड़ी को चलाने के काम भी आएगी। सुपर कार कहलाई जाने वाली मुस्तकबिल की ये गाड़ी अगले चंद वर्षों में सड़कों पर दौड़ती नजर आएगी और इसके कुछ फीचर्स आइंदा आने वाली लैम्बोर्गिनी गाड़ियों में नजर आने शुरू हो जाएंगे।
वैसे महंगे पेट्रोल और बिजली से चाहे जान छूट जाए, बट इन चीजों की प्राइस कितनी होगी मुझे तो लगता है इसके लिए बहुत सारे पैसों की जरूरत होगी। वेल, प्रोग्राम के आखिर में चलते हैं आर्ट की दुनिया में। मशहूर बरतानवी शायर और मुसन्निफ रुडयार्ड किपलिंग, जिनकी किताब द जंगल बुक पर उर्दू समेत कई जुबानों में टीवी सीरीज और फिल्में बन चुकी हैं, बंबई में पैदा हुए थे क्योंकि उनके वालिद जॉन लॉकवुड किपलिंग बरतानवी हुकूमत की जानिब से हिंदुस्तान में बरतानवी राज के दौरान तैनात थे। और जब जॉन लॉकवुड लाहौर के अजायब घर के मुंतजिम और नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स के प्रिंसिपल थे तो उन्होंने ये नवादरात हिंदुस्तान से जमा किए और फिर इन दिनों ये नवादरात न्यूयॉर्क में नुमाइश पर रखे गए हैं। तो आइए चलते हैं इनको देखने, अंशुमन आपने के साथ। चाहे लाहौर की वजीर खान मस्जिद की पेंटिंग हो या मुंबई यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन हॉल की पुरानी तस्वीर, न्यूयॉर्क के बार्ड एजुकेशन सेंटर में लगी इस एग्जीबिशन के तमाम पेंटिंग्स और आर्टिफैक्ट्स 19वीं सदी के ब्रिटिश आर्टिस्ट और उस्ताद जॉन लॉकवुड किपलिंग की कलेक्शन का हिस्सा थे। जॉन लॉकवुड किपलिंग लाहौर के नेशनल स्कूल ऑफ आर्ट्स के पहले प्रिंसिपल और लाहौर म्यूजियम के पहले सरपरस्त थे। उन्हें जनूबी एशिया में फन की तालीम के बानियों में से एक समझा जाता है। किपलिंग जो थे वो पहले बॉम्बे में जेजे स्कूल ऑफ आर्ट में काम करते थे, वहाँ पे उन्होंने बहुत अरसा पढ़ाया, फिर वो यहाँ पे प्रिंसिपल बन गए लाहौर में। तो यकीनन जो चीज़ें वहाँ पर हम देखते हैं कि जो उन्होंने यूज़ किए आर्ट एजुकेशन के टूल्स, वो तकरीबन उनको ही लेकर वो यहाँ पर भी आ गए। किपलिंग तकरीबन 25 साल भारत में रहे। आर्ट की तालीम में अपना हिस्सा डालने के साथ ही उन्होंने मकामी पेंटर्स और कारीगरों के बनाए बेशुमार फनी नमूने भी इकट्ठा किए। इन नमूनों को लाहौर, मुंबई और लंदन के म्यूजियम्स में महफूज किया गया। इनमें से तकरीबन 300 फन पारे इस नुमाइश में रखे गए हैं। ये उस वक्त के हिंदुस्तान और आज के पाकिस्तान में उस दौर में मौजूद हुनर के आला मयार की अक्कास है। फन और तख्लीक का मयार जो उस वक्त एक गैर मामूली ऊंची सतह पर मौजूद था। जहां एक तरफ ये नुमाइश साउथ एशियन आर्ट की मिसाल पेश करती है, वहीं पाकिस्तान और भारत के मुश्तरका माजी की याद भी तरोताजा करती है। It is important हमारा माजी को जानना जरूरी है। इसे जाने बगैर आज की तारीख में भारतीय या पाकिस्तानी होने के सही नहीं समझ पाएंगे। ये क्या वजह है कि हम लोग जो हैं, वो एक दूसरे के बारे में जानने के लिए हमें न्यूयॉर्क आना पड़े या लंदन जाना पड़े। तो मैं समझता हूँ कि ये मेरी तो ख्वाहिश है कि ये नुमाइश जो है ये मजीद ट्रेवल करे। ये अगर बरतानिया से लंदन से ये न्यूयॉर्क पहुंची है तो इसको न्यूयॉर्क से फिर आगे लाहौर भी जाना चाहिए और लाहौर से फिर बम्बई भी जाना चाहिए। और इस तरह से ये नुमाइश जैसे जैसे आगे जाएगी उस तरह से लोगों के आपस में रबते बढ़ेंगे, वो आपस में जुड़ेंगे। जॉन लॉकवुड किपलिंग के कलेक्शन की ये नुमाइश जनवरी तक न्यूयॉर्क में जारी रहेगी। अंशुमान आपटे, उर्दू वीओए, न्यूयॉर्क। और अगर ये नुमाइश लाहौर या पाकिस्तान नहीं जाती तो अच्छी बात यह है कि आप ऑनलाइन भी इसे देख सकते हैं। और बहुत सी वो चीजें जो जॉन लॉकवुड की कलेक्शन में थी वो इजीली अवेलेबल हैं ऑनलाइन। और एक मैं और चीज सजेस्ट करना चाहूंगी यहाँ पे कि रुडयार्ड किपलिंग की हमने जंगल बुक का तो जिक्र किया, लेकिन उनकी एक पोएम है इफ, यानी अगर, और अगर आपको मौका मिले तो ऑनलाइन वो पोएम जरूर पढ़िएगा। इसका मतलब है ये नुमाइश देखने के लिए न्यूयॉर्क जाना पड़ेगा। एब्सोल्युटली। और आपने बात की थी लैम्बोर्गिनी, जो नई फ्यूजन की गाड़ी आ रही है, और घर तो उनकी प्राइसेस तो महंगी होगी क्योंकि लैम्बोर्गिनी होती ही अमीर लोगों की गाड़ी महंगी होती है। लेकिन एक जो अच्छी बात है कि ये MIT मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में इसका प्रोटोटाइप पेश किया गया था और वहां ये बताया गया कि मुस्तकबिल की गाड़ियों में शायद कुछ टेक्नोलॉजीज जो कि इस वक्त लैम्बोर्गिनी में मुकम्मल तौर पर आएंगी उनमें से कुछ मुस्तकबिल की गाड़ियों में नजर आना शुरू हो जाएंगे। जैसे सेल्फ हीलिंग प्रोसेस है वो तो लैम्बोर्गिनी का एक खासा है, लेकिन शायद सेल्फ चार्जिंग की जो टेक्नोलॉजी है वो हमें दूसरी गाड़ियों में भी, सस्ती गाड़ियों में भी नजर आना शुरू हो जाए। राइट। और यूनिवर्सिटीज में ऐसी चीजें डिस्प्ले करने का मकसद ही ये होता है कि जो स्टूडेंट रिसर्चर्स हैं वो उससे इंस्पायर होकर, उससे सीख के फिर ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करें जो आम इस्तेमाल में भी आ सके और सिर्फ लैम्बोर्गिनी चलाने वाले अमीर लोगों तक ही उसकी रसाई ना हो बल्कि मेरे और साकिब जैसे लोग भी जो या तो ऑफिस पैदल आते हैं या टैक्सी में आते हैं उनका भी गुजारा हो सके। और ये था हमारा आज का व्यू 360। शो में शामिल रिपोर्ट्स दूसरों से जरूर शेयर कीजिए और उसके लिए आइए facebook.com/voaurdu के पेज पर। साकिब उल इस्लाम और सारा जबान को कल तक के लिए इजाजत दीजिए। हैव अ नाइस इवनिंग।